फर्नीचर वाला ठीक है। पंप आएगा पहले, फिर फर्नीचर वाला आ जाएगा। इनके आने में टाइम है, हम कुछ खाने के लिए चले जाते हैं। नहीं है, इतना पेट भर के खाया है। एक सीन खाती नहीं नहीं, नहीं, मैंने बाइकाट किया हुआ है एफसी कभी और वो पेट्रोल मैकडोनल्ड है। नहीं।